الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأتم الحج والعمرة لله سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم وأتم الحج والعمرة لله. تم حج اور عمرہ اللہ کے لیے مکمل کرو. اللہ رب العزت کا لاکھ لاکھ شکر اور احسان ہے کہ اس نے اپنے فضل و کرم سے ہمیں اپنے گھر کے دیدار کے لیے حرم مکہ میں حاضر ہونے کی توفیق عطا فرمائی. اس پر ہم جس قدر اللہ رب العزت کا شکر ادا کریں وہ کم ہے. یہ وہ راستہ ہے جس پر سب انبیاء چلاتے ہیں اور وہ اللہ رب العزت کے گھر کے دیدار کے لیے اپنی اپنی جگہوں سے چل کر آئے. یہ مرکز عالم ہے. اللہ رب العزت نے اسے اپنے گھر کے لیے پسند فرمایا. چنانچہ روایت میں آتا ہے کہ زمین بننے سے پہلے یہاں پانی تھا, اس پر ایک بلبلہ نمودار ہوا اور وہ بڑھتے بڑھتے زمین بالکل اختیار کر گیا. جس جگہ پر وہ بلبلہ تھا وہ پوری زمین کا مرکز اور وسط تھا. اس جگہ کو اللہ تعالیٰ نے اپنے گھر کے لیے پسند فرمایا. چنانچہ پہلے فرشتوں کے ذریعے سے اللہ نے بیت اللہ کو بنوایا, پھر اس کے بعد حضرت آدم علیہ السلام نے انہی بنیادوں پر بیت اللہ کو دوبارہ تعمیر کیا. یہ سلسلہ چلتا رہا. چنانچہ فرمایا ان اول بیت وضع للناس للذی بمکہ, سب سے پہلا گھر جو انسانوں کے لیے بنایا گیا وہ مکہ میں. اس سے یہ مراد نہیں کہ رہائش کا گھر, رہائش کے گھر تو لوگوں کے پہلے سے تھے, غار میں رہتے تھے, کوئی جھونپڑی بنا کر رہتے تھے, لیکن وہ گھر جو عبادت کی نیت سے اس دھرتی پر بنایا گیا وہ بیت اللہ. اس کی خصوصیت یہ ہے کہ یہ گھر اللہ نے عبادت کی نیت سے بنوایا. مقصد ہی اس کا یہ تھا کہ اس جگہ پر اللہ رب العزت کی عبادت کی جائے, لہذا یہ دنیا میں سب سے پہلا گھر بنا. اس کے لیے اللہ رب العزت نے ہمیں اپنے گھر آنے کی توفیق عطا فرمائی. دنیا کا دستور ہے کہ جب کوئی بندہ کسی سے ناراض ہو تو اس کو اپنے گھر آنے سے منع کرنا چاہیے. ہم نے دیکھا باپ بیٹے کو منع کر دیتا ہے, بھائی بھائی کو منع کر دیتا ہے, پڑوسی کو منع کر دیتا ہے, حتیٰ کہ خاوند اپنی بیوی کو اپنے کمرے میں آنے سے منع کر دیتا ہے. جب آنے کی اجازت ملے تو یہ اس کی طرف سے خوشی کی دلیل ہوتی ہے. اللہ رب العزت نے ہمیں اپنے گھر آنے کے لیے توفیق عطا فرمائی, یہ اس بات کی پکی دلیل ہے کہ اللہ رب العزت کچھ عطا کرنا چاہتا ہے. اس لیے کہ بادشاہ اور شہنشاہ جب کسی فقیر کو بلاتے ہیں
तो लेना मकसद नहीं होता, देना मकसद। हम इंसान हैं, बंदे हैं, मोहताज हैं, हमारी जरूरतें हैं अल्लाह रब्बुल इज्जत खजानों के मालिक। हमें लेना सकता है, अल्लाह रब्बुल इज्जत को देना सकता है। उसने अपने घर बुलाया तो बुलाने का मकसद ही यही है कि वो अता करना चाहते। अब लेने वाले का अपना मामला है, जो जितनी आजिज़ी करेगा, जो जितनी मोहब्बत का इजहार करेगा, जो जितना इखलास के साथ हर उम्र के अमाल करेगा, उतना ज्यादा झोलियां भर कर जाए। गौर कीजिए, एक मन सोना एक मन होता है, एक मन चांदी भी एक मन, एक मन तांबा भी एक मन, लोहा भी एक मन, और एक मन मट्टी भी एक मन। लेकिन सोने की कीमत कुछ और है, चांदी और तांबे की कीमत कुछ और है, लोहे की कीमत और है, और एक मन मट्टी की कीमत कुछ और है। सब उमरा करेंगे, सब हज करेंगे, अल्लाह ताला किसी पर सोने का भाव लगाएंगे, किसी पर चांदी का, किसी पर तांबे का, किसी पर लोहे का, और मुमकिन है कि किसी को मट्टी के भाव भी कबूल न करें। मालिक की मर्ज़ी। इसलिए एक तो हम अल्लाह ताला का शुक्र ना करें, जितना करें उतना कम। अल्लाह तेरा एहसान, तेरा करम, तूने अपने घर बुला लिया, पता नहीं तेरी कबूलियत की कौन सी घड़ी थी। अब इसके पीछे मालूम नहीं कोई मांगी हुई दुआ थी, अल्लाह वालों की महफिल में मांगी हुई कोई कबूलियत की दुआ थी, कोई माँ बाप की दुआ थी, हमने खैरात की, किसी फकीर की दुआ लगी, किसी के साथ हमने हमदर्दी का इजहार किया, दुखी की दुआ लगी, अल्लाह जाने क्या अमल था कि जिस मौके पर अल्लाह ने यहाँ आने के लिए हमें इजाजत दी। बहरहाल जो भी अमल बना इसका जरिया तो अल्लाह जानते हैं, ताहम हमें अल्लाह ताला का बहुत ज्यादा शुक्र है। दूसरी बात कि ये सफर के बाद एक सफर होता है पिकनिक का सफर, साइट सीइंग के लिए लोग जाते हैं, छुट्टियां गुजारने के लिए लोग जाते हैं, हनीमून मनाने लोग जाते हैं, उन सफरों की निस्बत कुछ और होती है। ये सफर इबादत का सफर, लिहाजा इस सफर के अंदर कुछ न कुछ मुशक्कत तंगी तो हर इंसान को आती ही है, भले नजला जुकाम हो, बुखार हो, सरदर्द हो, पेट खराब हो, कहीं सामान गुम हो गया, कहीं फ्लाइट छूट गई, हत्ता के कई मरतबा ग्रुप के लोग आपस में एक दूसरे से जुदा हो गया, मुख्तलिफ सूरतें होती हैं। जो भी सूरत बने हत्तुल वसा कोशिश करें कि उसको बर्दाश्त करें और अल्लाह का शुक्र अदा करें। उसकी दो वजूहात, एक वजह ये कि जब अल्लाह ताला ने इस सफर के लिए हमें कबूलियत देनी थी, अगर उस वक्त हमसे पूछा जाता कि मेरे बंदे बताओ तुम्हें हज की तौफीक दें तो तुम्हें ये मुशक्कतें उठानी पड़ेंगी, अगर हाँ करते हो तो इजाजत दे देते हैं, नहीं करते तो नहीं देते। हम रो रो के कहते अल्लाह ये तो बहुत थोड़ी है, इससे ज्यादा भी हो तो हम बर्दाश्त करने को तैयार। उस वक्त हम अल्लाह ताला से कितना मांगते, हम कहते हैं कि मेरे मौला ये मुशक्कतें जो है ये तो बहुत ही छोटी है, तो बात ही कोई नहीं, बस आप इजाजत दे देंगे हम आपके घर का दीदार कर। कितने गुना ज्यादा मुशक्कतों के लिए हम तैयार हैं। और दूसरी वजह कि अगर अल्लाह ताला हमसे ये कहते कि तुम्हारे ये गुनाह बड़े जहन्नम में जाने के काबिल,
یہ گناہ جہنم میں لے جانے کے ساتھ ہے، یہ گناہ جہنم میں لے جانے۔ اب اتنے بڑے بڑے گناہ تمہارے نام احوال میں لکھتے ہیں، میں ان کو معاف کرنا چاہتا ہوں لیکن سزا دینا چاہتا ہوں، بتاؤ کیا سزا ہوگی؟ ہم کہتے الٹا لٹکا دو، ہم کہتے ہمیں بھوکا رکھو، پیاسا رکھو، اللہ دنیا کا جو بھی عذاب ہوگا وہ جہنم سے تو کم ہے، آپ کی ناراضگی کے مقابلے میں تو وہ کچھ حیثیت نہیں رکھتا، اللہ جو سزا دے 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 دے، ہم حاضر۔ حتیٰ کہ اگر وہ مالک کہہ دیتے کہ میرے گھر آنا ہے تو تم آگ میں سے گزر کے آؤ، تو میں قسم کھا کر کہتا ہوں کہ ایسے بھی اللہ کے عاشق ہوتے جو آگ میں سے گزر کے اللہ کے گھر آنے کے لیے تیار ہیں۔ اگر اللہ فرماتے ہیں تم اولاد کو بیچ دو پھر تم میرے گھر میں آ سکتے ہو، تو دنیا میں کتنے لوگ ایسے ہوتے جو اللہ کے نام پر اپنی اولاد کو بیچنے کے لیے تیار ہیں؟ اللہ تعالیٰ نے تو کوئی شرط ہی نہیں لگائی، صرف اتنا کہا کہ ہاں پانی سے غسل کر لو، دو رکعت پڑھ کے احرام باندھ لو، اور میرے گھر کے دروازے تمہارے لیے۔ واہ میرے مولا، تیرا کتنا بڑا کرم۔ اور آسانیاں دیکھو، ہمارے بزرگ جو تھے وہ حج اور عمرے کے سفر پر آتے تھے تو 6 مہینے ان کو حج پر لگا کرتے تھے۔ کیوں؟ بحری راستے سے آتے تھے، سفینۃ الحجاج رمضان سے پہلے چلا کرتا تھا، رمضان المبارک ان کو سمندر میں گزارنا پڑتا تھا۔ اب سوچئے، اور کئی مرتبہ سمندری طوفان آ جاتا تو بحری جہاز لنگر انداز ہوتے اور حاجی فقط کچھ گولے کھا رہے ہوتے، کتنوں کے پیٹ خراب، کتنوں کو الٹیاں آتی، کتنوں کو سفر کے لیے عجیب و غریب بیماریاں، وبائیں جہاز کے اندر پھوٹتی تھی، اور مہینوں نہیں پتا ہوتا تھا کہ جہاز یہاں ایک ہفتہ کھڑا رہے گا یا ایک مہینہ کھڑا رہے گا، نہ گرم کھانے نہ فلاں، حاجی کی اپنی بساط کے مطابق وہ جو گھر سے لے آتا تھا بس وہی کچھ ہوتا۔ آپ سوچیے تو صحیح، آج کتنی آسانی ہے، گھر سے چلتے ہیں تو ایئرپورٹ ایئر کنڈیشن، وہاں سے چلتے ہیں تو ہوائی جہاز ایئر کنڈیشن، وہاں سے چل کے حاجی کیمپ پہنچتے ہیں تو وہ ایئر کنڈیشن، وہاں سے نکلتے ہیں تو بسیں ایئر کنڈیشن، جن جگہوں پر کمروں میں آ کے رہتے ہیں وہ ایئر کنڈیشن، وہاں سے حرم جاتے ہیں تو بیت اللہ ایئر کنڈیشن۔ ہم فقیر بندوں کے لیے، کمزور بندوں کے لیے تمہیں اپنے گھر کے آنے کے راستوں میں کتنی آسانیاں کرنی۔ اچھا ہم چلے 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 کتنی دیر میں پہنچے، کسی کو 10 گھنٹے لگ گئے، کسی کو 12 لگ گئے، مگر ایک دن کے اندر اندر پہنچ گئے۔ 4 مہینے سفر کرتے ہیں، رمضان کے سارے روزے سمندروں میں گزار۔ ہمارے حضرت فرمایا کرتے تھے کہ جب بحری جہاز جدہ لگتا تھا آ کر سی پورٹ کے ساتھ، تو 3 دن ہمیں جہاز میں بند رکھا جاتا تھا تاکہ جہاز میں کوئی وبا ایسی نہ ہو جو نیچے آ جائے۔ 3 دن کے بعد جہاز کا دروازہ کھولنے کی اجازت ملتی۔ اب بتائیں، اتنی مشقتوں کے بعد آپ آ کر لگے بندرگاہ کے اوپر، اور 3 دن آپ کا جہاز صبح و شام اسی کا بند کر، آپ کو زمین پہ قدم رکھنے کی اجازت، تڑپتے تھے حاجی کب دروازہ کھلے، ہم نیچے سر زمین پر قدم رکھتے۔ 3 دن کے بعد جب ان کو تسلی ہوتی، وبا نہیں، بیماری نہیں، فلاں نہیں، تب ان کو جدہ پہ قدم رکھا۔ اور حضرت فرماتے تھے کہ جدہ سے لے کے مکہ مکرمہ بسیں نہیں تھیں، گاڑیاں نہیں تھیں، پیدل چلتے تھے، جو امیر لوگ ہوتے تھے وہ اونٹوں پہ سفر کرتے تھے، اور جو درمیانے درجے کے لوگ تھے وہ سامان اونٹوں پر رکھ لیتے تھے اور خود پیدل اونٹ کے ساتھ چل کر جدہ سے مکہ مکرمہ۔ اور حضرت فرماتے تھے کہ 3 دن ہمیں جدہ سے چل کر مکہ مکرمہ آنے میں لگتے تھے، اور ان 3 دنوں میں وضو کا پانی، طہارت کا پانی، پینے کا پانی ہاتھ اٹھانا پڑتا تھا۔
इसलिए कि रास्ते में कहीं पानी का इंतजाम नहीं। अब जरा सोचो, हमें अगर कहा जाए कि वुजू का पानी, तहारत का पानी और अपने पीने का पानी उठा के ले जाओ, तो मेरा ख्याल है कि ऊंट के बोझ से ज्यादा तो वो बोझ बन जाए। और बाकी सामान, हम तो सीधी सड़क पे चल के आते हैं, उस जमाने में सड़क नहीं होती। हजरत फरमाते हैं कि पहाड़ी के ऊपर चढ़ते, फिर नीचे उतरते, फिर अगली पहाड़ी के ऊपर चढ़ते। अब बताएं कि बूढ़े बंदे का, बीमार बंदे का पहाड़ी पर चढ़ना और फिर नीचे उतरते, फिर चढ़ना, फिर नीचे उतरते। तीन दिन रात का सफर मुकम्मल करके जद्दा से हम खत्म करना, इसके मुकाबले में अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कितनी हम पर मेहरबानी है भाई। हमें अगर जद्दा से लेके मक्का मुकरमा आते हुए 5 घंटे 10 घंटे लग भी गए, कौन सी मुश्किल बात है। शैतान यहाँ ट्रैप करने की कोशिश करता है, क्योंकि हम नाज नेमत के पले बनने हैं ना। अल्लाह ने हमें घरों के अंदर सुख की जिंदगी दी है, हम जरा जरा सी बात पे ना फौरन मूड ऑफ कर, ये ऐसे नहीं हुआ, ये ऐसे नहीं हुआ, ये ऐसे नहीं हुआ, ये फकीर सफर नहीं कर रहा, ये बादशाह कोई सफर कर रहा। अल्लाह को नाज नहीं दिखाना है सफर, नियाज। ये अहम नुक्ता है जिसको समझने की जरूरत है कि ये इबादत का सफर, इसलिए अपने आप को अल्लाह के हवाले कर दे। और यही समझे कि कमजोर बंदों पर अल्लाह ताला मां से भी ज्यादा मेहरबान, और जो छोटी मोटी मुशक्कतें हैं इनको तो बहाना ही बनाना है ना। अल्लाह ने हमारे गुनाहों की पुष्टि, किसी को खाना देर से मिल गया, किसी को चाय देर से मिल गई, कोई सो ना सका, कोई छोटी मोटी बीमारी तकलीफ आ गई, बहानी है, बहाना बना दिया, तो शुक्र अदा करते हैं। अल्लाह का जितना शुक्र अदा करे उतना कम। दुनिया के लोग जो मोहब्बत का दावा करते हैं उनको उनके महबूब की तरफ से ये कहा जाता है कि मेरे घर के रास्ते में कोई कहकशां नहीं है, मेरे घर के रास्ते में कोई कहकशां नहीं है, इन्हीं पत्थरों पे चलकर अगर आ सको तो आओ। दुनिया के महबूब ये कहते हैं, तो महबूब की हकीकत है। अल्लाह तो सच्ची बात तो ये, हमें बहुत ज्यादा अल्लाह ताला का शुक्र अदा करना चाहिए पहले कदम पर कि मौला आपने सेहत सलामती के साथ, खैर खैरियत के साथ अपने घर तक हमें पहुंचा दिया, यकीनन हम इसका काबिल, आपने बुला लिया हम इस काबिल। ऐसी समझे कि जैसे किसी बादशाह ने अपने दोस्तों के लिए कोई मजलिस सजाई हो खाने की और उसमें एक नौकर चाकर को भी आने के लिए बुला लिया जाए, तो नौकर तो खुशी से फूला नहीं सुनाता, उसके तो मजे होते हैं। ओ ये तो बादशाह के इतनी करीबी लोगों की दावत, मुझे भी इनवाइट कर लिया गया। ये हज अल्लाह के आशिकों का हुजूम है, और इस हज के सफर में अल्लाह ताला ने हम जैसों को भी हाजिरी के लिए तौफीक, अल्लाह का बड़ा करम और बड़ा इहसान। अब अगली बार उम्रे और हज से मुताल्लिक मुख्तलिफ मजालिस में तफसीलात की जाती रहेंगी ताकि हम हज को सुन्नत के मुताबिक अदा कर सकें। आज उम्रा करना है, हम आप इहराम की हालत में हैं, ईशा के बाद इंशाअल्लाह हम हरम शरीफ में जाएंगे और जब इंसान हरम मक्का में यानी मस्जिद हराम दाखिल होता है तो मस्जिद के दाखिल होने की दुआ पढ़े, एतकाफ की नियत भी कर ले कि जितनी देर में इस मस्जिद में हूँ मैं एतकाफ की नियत कर रहा हूँ। अरबी में नियत आती हो तो बहुत अच्छा, वरना उर्दू में कर ले। और अगर
فرض نماز نہیں پڑھی تو فرض نماز پڑھ لے, اور اگر پڑھی ہے تو حرم میں داخل ہونے کے بعد نفلی نماز بھی پڑھ, نفلی نماز سے زیادہ افضل طواف کر. لہذا حرم میں داخل ہونے کے بعد ہم سیدھا طواف کے لیے مطاف. یہاں پر ایک مسئلہ ہے کہ مومن کی جب بیت اللہ پر پہلی نظر پڑتی ہے جو دعا مانگتا ہے اللہ تعالیٰ کو بلا, چنانچہ کئی مرتبہ انسان اگر ادھر ادھر دیکھ رہا ہو تو بیت اللہ پر نظر بھی پڑتی ہے اور بندہ مانگتا بھی پڑتی ہے. تو تھوڑا اس کا اہتمام کر لیں کہ جب جائیں تو نگاہیں نیچی ہوں, چلتے چلے چلتے چلے جب آپ مطاف, مطاف کہتے ہیں وہ جگہ جہاں طواف کیا جاتا ہے, وہاں پہنچے تو آرام اطمینان سے کھڑے ہو کر تھوڑی دیر کے بعد نماز پڑھ کر دیکھیں اور اس پہلی نظر میں جو چاہیں اللہ سے مانگیں. پہلی نظر بھی آپ کی کیسی بلا کی تھی, ہم آج تک وہ چوٹ ہیں دل پر لیے ہوئے. پہلی نظر بھی عجیب چیز ہوتی ہے, چنانچہ مانگنے والے کوئی بیماری سے شفا مانگتا ہے, کوئی بے اولاد انسان اپنے لیے اولاد کی نعمت مانگتا ہے, کوئی رزق کی فراخی مانگتا ہے, کوئی انسان دنیا کی عزتیں مانگتا ہے, اور کوئی انسان اللہ رب العزت سے اللہ رب العزت کی محبت مانگتا ہے. جس مقصد سے دعا کی جائے گی پوری ہو. چنانچہ امام اعظم ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کے پاس ایک شخص آیا, کہنے لگا کہ حضرت جب میری پہلی نظر بیت اللہ پر پڑے تو میں کیا مانگوں. وہ تو فقیہ تھے, سبحان اللہ کیا عجیب جواب. فرمایا کہ جب بیت اللہ پر تمہاری نظر پڑے تو تم پہلی دعا یہ مانگنا کہ اللہ مجھے مستجاب الدعوات بنا دیجیے. مستجاب الدعوات کیا ہوتا ہے کہ آج کے بعد میں جو دعا مانگوں میری ہر دعا قبول ہو جائے. کیا مزے کی چیز مانگی کہ آج کے بعد میں جو دعا مانگوں میری ہر دعا قبول. بہرحال ہر انسان کا اپنا معاملہ اللہ کے ساتھ ہے, تو اس پہلی دعا میں آپ جو چاہیں. اور یہ بھی نہیں کہ بس آنکھ چھپک گئی تو دعا کا وقت ختم, دعا کا وقت ہے اس کے بعد بھی دعا مانگے. اگر پہلی نظر کی دعا اللہ نے قبول کر لی تو اس کے متصل جو اور دعا مانگیں گے کیا ان کو ریجیکٹ کر دیا جائے گا؟ یہ دستور ہے. حدیث پاک کا مفہوم کہ با جماعت اگر نماز پڑھی جائے تو پوری جماعت میں ایک بندے کی اگر نماز قبول تو اس کی برکت سے اللہ باقی سب کی قبول کر. یہ مسئلہ ہے شریعت کا. وہ فرماتے ہیں کہ میں اتنا کریم ہوں, انہوں نے مل کر ایک عمل کیا, یہ کیسے ہو کہ ایک کا قبول کری اور باقیوں کو کہوں کہ نہیں تمہارا قبول نہیں. ایک کی برکت سے سب کی. تو جب ایک دعا اللہ قبول کریں گے تو متصل مانگی باقی دعائیں ان شاء اللہ قبول فرمائیں. اس نے زند کی اللہ سے تو بہرحال وہاں پر کچھ دیر کھڑے ہو کر آپ خوب دعائیں مانگیں. اچھا, کئی دفعہ دعا مانگنے میں انسان حجاب محسوس کرتا ہے. یہ ذہن میں رکھنا کہ ہم نے بندے کو نہیں مانگنا, بندے کے پروردگار سے مانگنا ہے, اس سے ہر چیز مانگنی ہے. بندے کا کمال یہ کہ جتنا مانگے اتنا اللہ اس سے راضی. حدیث پاک میں آتا ہے من لم ید اللہ یقرب علی, جو شخص اللہ سے دعا نہیں مانگتا اللہ تعالیٰ اس بندے سے ناراض ہو جاتا کہ تم مانگتے کیوں نہیں. تو جب مانگنے سے وہ خوش ہوتے ہیں تو جی بھر کے مانگے, خوب مانگے. ایک مرتبہ ایک نوجوان بیٹھا ہوا تھا, کہہ رہا تھا اللہ دے مجھے اتنے خرب اور ارب اور پتنی کیا کیا کیا. تو ساتھ والے نے کہا اتنے, کہتے یار تو اتنے نہیں مانگے اللہ سے مانگے, تو پریشان کیوں ہوتا ہے.
तो बात तो वही है कि जब मांगना अल्लाह से है तो फिर दिल खोल के मांग के मांग के मांग के दिल खोल के मांग के मांग। अब यहाँ पर सिर्फ एक नुक्ता मैं अर्ज करके आगे चलता हूँ, मांगना भी हमें नहीं आता अंबिया को, उनकी ये शान वो चूंकि अल्लाह की अजमतों से वाकिफ है इसीलिए उनको मांगना भी आता है, वो मांगने का हक अदा करते हैं। अच्छा देखिए, सैयदना इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने बैतुल्लाह बनाया तो उनको कहा गया कि वो मांगो, मजदूर मजदूरी करते हैं तो हिजरत मिलती है, मांगे क्या मांगे। उन्होंने अल्लाह ताला से एक दुआ मांगी जो कुरान मजीद में मनकूल, अल्लाह को इतनी पसंद आई, अल्लाह ताला ने उस दुआ को कुरान का हिस्सा बना दिया। मगर एक दुआ उन्होंने ये मांगी कि वर्ज़ुक़हुम मिन अस-समरात, अल्लाह इन मेरी बच्चियों को फल अता कर दीजिए। हालांकि ये वो जगह है कि जहाँ पर उस वक्त अभी जमजम नहीं निकला, जमजम तो उस वक्त निकला जब इस्माइल अलैहिस्सलाम छोटे थे और महाजरा की वजह से अल्लाह रब्बुल इज्जत से मेहरबानी कर दी तो बरामद हो गया। फिर खैर इस्माइल अलैहिस्सलाम बड़े हुए, इब्राहिम अलैहिस्सलाम से मिलकर दुआ मांगी। अब ये थोड़ा सा पानी था जो पूरे इलाके में था और कहीं पानी नहीं, इसको कहा गया बेवादिन गैर दी ज़रईन, ऐसी वादी जिसमें सब्ज़ा ही नहीं, देखने को सब्ज़ा नहीं मिलता था, कोई दरख्त नहीं था, घास नहीं होती थी, कोई नबातात नहीं और ऐसी चीजें नहीं, सब्ज़ा नामो निशान का नहीं, खुश्क पहाड़। अब उस खुश्क पहाड़ में अगर कोई मांगने वाला मांगे तो आमतौर पर यही मांगते हैं, अल्लाह मेरे बच्चों को खाने के लिए रोजी दे दे, रोटी दे दे, सब्जियां दे दे, यही मांगते हैं ना। नहीं, उन्होंने ये चीज नहीं मांगी, उन्होंने इससे बढ़कर एक चीज मांगी, क्या? वर्ज़ुक़हुम मिन अस-समरात, अल्लाह इनको खाने को फल अता कर दी। निचोड़ मांगा, मांगने हैं तो फिर सब्जियां क्या मांगी, वो तो मिलेंगी, अल मांगो अल्लाह, चुनाचे उन्होंने दुआ कबूल हो गई। अब आम दस्तूर ये है कि फल दरख्तों पे लगते हैं, तो अल्लाह ताला ने जब उस दुआ की कबूलियत का जिक्र फरमाया तो यूं कहना चाहिए था, अच्छा मैं तुम्हें दरख्तों पे फल अता कर दूंगा। नहीं, मांगने वाले की शान देखिए कि उसने गंदम नहीं मांगी, फिर उसने समरात फल, और देने वाले की देन देखिए कि उसने ये नहीं कहा कि मैं दरख्तों पे फल दूंगा, नहीं, फरमाया कि ए मेरे प्यारे खलील, युजबा इलैहि समरातु कुल्लि शै, हमने दुआ कबूल कर ली, इस जगह हर चीज का फल पहुंचेगा। शजर का लफ्ज इस्तेमाल नहीं हुआ, क्यों? शजर के ऊपर जो समरात होते हैं वो तो थोड़े से, अल्लाह फरमाते हैं हर चीज का समर, क्या मतलब? टेक्सटाइल मिल का लिबास उसका समर, शुगर मिल का लिबास उसकी चीनी, लोहे की मिल का समर, उससे बनी हुए मसनूआत। तो अल्लाह ताला ने फरमाया समरातु कुल्ली शै, हर चीज का समर जो बना होगा मैं मेरे इब्राहिम की जगह पर पहुंचा। आज देखिए दुनिया में क्या चीज है जो कहीं बनती है और वो यहाँ, और तो और इंसानों का समर उनकी औलाद होती है। हदीस पाक में बेटे को समरतुल कल्ब कहा गया कि दिल का फल है। अब आज दुनिया अपने दिल का फल भेजने के लिए यहाँ बेकरार, हजरत दुआ मांगे मेरे बेटे को सऊदी अरब में नौकरी, और जी मेरे दामाद ने अप्लाई किया है, दुआ मांगे उसको जिद्दा में नौकरी, उसको मक्का मुकर्रमा में, सुभान अल्लाह,
अल्लाह ने ऐसी जगह बना दिया कि अपने दिल का समर बेचने के लिए दुनिया बेहतर आ गया। अल्लाह ताला ने सिर्फ एक लफ्ज इस्तेमाल किया, हमारा कुल्ली, हर चीज कस्बर पहुंचा। आज देखो हर चीज कस्बर यहाँ पहुंचा। तो जब देने वाला इतना बड़ा तो फिर मांगे तो उसकी शान के मुताबिक मांगे ना हमें। ये सफर मांगने का सफर है, जितना मांगे डट के मांगे अल्लाह ताला देने वाला। अब पहली नजर में जब हमने दुआ मांगनी है तो जो जी में आए अल्लाह से उसकी मोहब्बत मांगिए, आखिरत की अजाबों से निजात मांगिए, जन्नत की नेमतें मांगिए, नबी अलैहिस्सलाम के कदमों में हाजिरी की तमन्ना, ये दुआ मांगिए। और दुनिया का रिज़्क, दुनिया की इज्जतें, हर नेमत, नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया जूता टूट जाए तो तुम टूटा हुआ तस्मा ही अपने अल्लाह से मांगो। तो जब जूते हुए टूटे का तस्मा भी हमने अल्लाह से मांग लिया तो अच्छी से मोहताज। तो वहाँ दो चार पांच मिनट खड़े होके तसल्ली से दुआ मांगो। ये भागम भाग उमरा नहीं करना। बात दोस्तों को देखा है कि पर्ची गले से उतारने वाली बात, जी जल्दी करो कब मुकद्दर खत्म कर। हमने इतना जो सफर किया, मशक्कत से उठाई, खर्चा किया, क्या सिर्फ एक घंटे में ये कार्रवाई बैठक करके खत्म? ये तो मांगना है। और ये उमरा जो है ये तो मांगने का एक तरीका है। हमने अल्लाह से दुआएं मांगी, लिहाजा आप उस वक्त दुआएं मांगे। फिर उसके बाद अगला का हमने तवाफ शुरू करना होगा। तवाफ करने से पहले हम अपने इहराम को अपने दाएं कंधे के नीचे से ओढ़ लेंगे। इसको कहते हैं इज्तिबा। इज्तिबा क्या हुआ? कि अब इहराम तो ऐसे था, लेकिन मर्द लोग ये करता दाया कंधा में रखते हैं। अब इसको इज्तिबा के बाद ये हमें तवाफ से पहले कर ले। ये बात समझ आ गई? फिर उसके बाद हम हजरे अस्वद की तरफ आएंगे, क्योंकि तवाफ हजरे अस्वद से शुरू होता है। वहां पर आकर हमें एक तो उमरे की तवाफ की नीयत करनी है कि हम तवाफ शुरू कर रहे हैं। उसका तरीका ये है कि जैसे तहरीमा के लिए हाथ कानों तक ले जाते हैं, इस तरह आप हजरे अस्वद के बिल्कुल सामने करीब पहुंच कर इसको कहते हैं इस्तिकबाल काबा, यानी किबला के बिल्कुल सामने आ जाना, हजरे अस्वद के बिल्कुल सामने आ जाना। क्या कहलाता है ये? इस्तिकबाल। इस्तिकबाल का तरीका ये हुआ कि वहां आएंगे, बस जो हजरे अस्वद की लाइन है उसके बिल्कुल साथ, और वहाँ हाथ ऊपर उठा कर आप कहेंगे बिस्मिल्लाह अल्लाह अकबर वलिल्लाह अल्हम्द। अब ये नियत करने से पहले तो आप लबैक पढ़ सकते हैं, इसके बाद लबैक। तो लबैक का वक्त अभी है। कब तक? जब तक कि हम हजरे अस्वद के सामने पहुंच कर नियत की। जब नियत कर ली, अब लबैक खत्म, अब अमल। तो एक तो नियत करनी है, और फिर उसके बाद एक लफ्ज है इस्तिलाम। इस्तिलाम कहते हैं कि अगर हजरे अस्वद करीब है उसको बोसा देना, दोनों हाथ यूं रखे और उसको बोसा दे बगैर झटकारे। नबी अलैहिस्सलाम ने बोसा दिया, सहाबा रज़ियल्लाहु ताला अन्हुम भी जरा बोसा देते थे, सैयदना उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने बोसा देते हुए यही लफ्ज़ तो कहे थे कि पत्थर तू तो पत्थर है, अगर मैं नबी अलैहिस्सलाम को ना देखता कि उन्होंने तुझे बोसा दिया तो मैं तुझे कभी बोसा न देता। और इसी को कहने वाले ने कहा, तेरे बोसे को हम देते हैं बोसा हिजरे अस्वद पर,
کہ اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے بوسہ دیا نا تو آپ کے بوسے کو ہم بوسہ دیتے ہیں، تیرے بوسے کو ہم دیتے ہیں بوسہ حجر اسود پر، مگر نہ کام کیا تھا ہم مسلمانوں کو پتھر دے کر۔ سبحان اللہ۔ تو ایک تو اسلام، اب قریب تو ہم نہیں ہوں گے کیونکہ مجمع بہت ہوگا، تو شریعت نے ہمارے لیے آسانی کر دی۔ اگر قریب والے بوسہ دے سکتے، دور والے نہ دیکھتے تو دل میں کتک رہ جاتے، دل میں کمی محسوس ہوتی کہ ہمارا عمل پورا نہیں ہوا۔ اللہ تعالیٰ کتنے کریم ہیں، انہوں نے کمزوروں کی بھی رعایت فرمائی۔ اچھا تم اگر جو ہے نا کریم اور حجر اسود کو اس طرح بوسہ نہیں دے سکتے تو تم دور سے اپنا ہاتھ اس طرح کرو کہ جیسے حجر اسود کو لگا رہے ہو اور اپنے ہاتھ کو تم بوسہ دے لو، یہ تمہارے لیے حجر اسود کا استعلاء۔ ہماری زبان میں چھوٹے بچوں کو فلائنگ کس کرتے ہیں، وہ فلائنگ کس یہی ہوتی ہے کہ دور سے بچے کو دیکھ کیسے کر لیا یہ فلائنگ کس ہوگی۔ اللہ تعالیٰ نے بھی حجر اسود کے لیے فلائنگ کس کی اجازت دی، تم معذور ہو، کمزور ہو، عورت ہو، تم دور قریب جا نہیں سکتی تو چلو تم دور سے اپنے جو اللہ سے محبت کا اظہار ہے وہ اتنی کس کر لو، مگر حجر اسود کے سامنے جب انسان جائے تو ذرا سنبھل کے جائے۔ اس لیے کہ حدیث پاک میں آتا ہے کہ حجر اسود یمین اللہ کے ارض، زمین میں اللہ کا دایاں ہاتھ۔ تو جیسے محبوب سے ملاقات ہوتی ہے نا، اس سے ہاتھ ملاتے ہیں، حجر اسود کا اسلام بالکل محبوب حقیقی کے ساتھ ہاتھ ملانے کا۔ تو بھئی پھر ہمیں کس قدر محبت کے ساتھ یہ عمل اس کو کرنا چاہیے، بہت زیادہ۔ اور بعض روایات تو یہ بھی آیا ہے کہ انسان جس کیفیت کے ساتھ اسلام کرتا ہے قلب کی وہ کیفیت محفوظ ہوتی ہے، قیامت کے دن اسی کیفیت پر اللہ کے سامنے حاضر ہوگا۔ آج کل جیسے ہوتے ہیں نا ویڈیو کیمرے، سامنے آؤ تصویر کھینچ لیتے ہیں، تصویر محفوظ ہو گئی۔ اب ویڈیو کیمرے نے بات سمجھنا آسان کر دیا۔ یوں سمجھیں کہ ہم حجر اسود کے سامنے جائیں گے تو دل کی کیفیات کی ویڈیو فلم بن جائے، اللہ یہ دیکھیں گے کہ دل میری محبت سے بھرا ہے یا گھر میرے آئے ہیں اور دل میں ابھی بھی کوئی غیر بسا ہوا ہے۔ اس بات کی بڑی بڑا خیال رکھا، حجر اسود کے سامنے پہنچنے سے پہلے ہر گناہ سے سچی توبہ کر کے ہم نے ایسے جانا ہے کہ جیسے واقعی اللہ سے ملاقات ہو رہی ہے اور دل کی کس محبت کے ساتھ میں اللہ کے سامنے حاضر ہونا ہے ہمیں احتیاط۔ تو استلام کرتے ہوئے دل کو غیر کی محبت سے، نفسانی، شیطانی، شہوانی محبتوں سے 100% خالی کر۔ تو پہلے استقبال کعبہ، پھر اس کے بعد دائیں طرف قدم رکھ کر اور حجر اسود کا استلام، اس کے بعد آپ مڑیں اور طواف شروع کر لیں۔ طواف کے دوران نہ بیت اللہ شریف کی طرف دیکھنا چاہیے چلتے ہوئے، نہ اس کی طرف سینہ کرنا چاہیے، نہ اس کی طرف پیٹھ رکھنی چاہیے۔ طواف، اس طواف کے پہلے 3 چکروں میں رمل کیا جاتا ہے۔ رمل کہتے ہیں کہ پہلوانوں کی طرح ذرا ہمت کے ساتھ قدم اٹھانا، اس کا مطلب دوڑنا نہیں ہے کہ بھاگنا ہے، اپنے بعض لوگوں کو دیکھا کہ وہ دوڑ لگا دیتے ہیں، خود بھی تنگ ہو رہے ہوتے ہیں اور لوگوں کو بھی پریشان کرنا، دوڑنا نہیں ہے۔ بس یہ کہ نبی علیہ السلام نے جب طواف کیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ذرا ہمت کے ساتھ قدم اٹھائے، طاقت کے ساتھ، جیسے بندہ جیسے دو پہلوان آمنے سامنے آتے ہیں نا تو ذرا طاقت کا اظہار کرتے ہیں، بس اس طرح۔ اس کیفیت کو اللہ رب العزت نے بعد والوں کے لیے سنت بنا دیا، یادگار بن گئے۔ ہم بھی پہلے 3 چکروں میں وہی عمل کریں گے۔ رمل کا طریقہ، اچھا بعض لوگوں کو دیکھا کہ وہ رمل کرتے ہیں
तो कई मरतबा हाथों को बड़े अजीब अजीब तरीके से आगे पीछे हिलाते हिलाते नहीं करना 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 और ये इस्तबा और रमल दोनों मर्दों के लिए, औरतों को बगैर किए इस्तबा मिल जाते हैं, क्योंकि मर्दों ने करने और मर्द सामने हैं, तो इसलिए मैं आपको जरा थोड़ा करके दिखा देता हूँ कि रमल कैसे किसते किसते तवज्जो कीजिए। जब एक चक्कर मुकम्मल होगा तो हजरत अस्वद के सामने आकर आप दोबारा फिर इस्तलाम करेंगे, तो गोया सात चक्कर और आठ मरतबा इस्तलाम, शुरू में भी और आखिर में भी, सात चक्कर कामिल मुकम्मल होने से तवाफ मुकम्मल हो जाएगा। तवाफ के अंदर वुज़ू लाज़िम है, अगर किसी बंदे का वुज़ू टूट जाए तो उसे वुज़ू नया करके फिर तवाफ मुकम्मल करना होगा, और अगर तवाफ के दो चक्कर हुए वुज़ू टूट गया तो फिर नए सिरे से करें, चार से ज्यादा अगर चक्कर हो गए क्योंकि अक्सर हिस्सा मुकम्मल हो गया, अब अगर उसका वुज़ू टूट भी जाता है तो जहां से उसने खत्म किया वही जानी शुरू कर सकते, या उसे पानी पीने के लिए रुकना पड़ गया, या बीमार था उसको बैठना पड़ गया, कोई वजह बन गई, चौथे चक्कर के बाद फिर इसकी इजाजत है क्योंकि अक्सर हिस्सा मुकम्मल हो जाता है, तो इस तरह सात चक्कर मुकम्मल करने, और इन चक्करों में दुआएं भी मांगनी है, किताबों में पहले चक्कर की दुआ, दूसरे की, तीसरे की बाद बुजुर्गों ने इकट्ठी कर दी है, अगर याद हो तो बहुत अच्छा, ना याद हो तो फिर अपने दिल में तो हर वक्त दुआएं होती हैं, अपनी जबान में दुआएं मांगे अल्लाह, बस बस दुआ मांगे ज्यादा, और इसका परहेज करें कि तवाफ के दौरान जैसे आंख इधर उधर नहीं ना होनी चाहिए, ये खुशू के खिलाफ दिखने, एक बंदा नमाज पढ़ रहा है और वो आंख से इधर उधर देख रहा है तो ये खुशू के खिलाफ है, वो नमाज हो जाएगी लेकिन नमाज का कमाल हासिल नहीं होगा। इसी तरह तवाफ के दौरान भी इधर उधर नजर नहीं डालनी चाहिए, और बिलखसूस अगर करीब औरतें भी तवाफ कर रही हैं तो उस पर तो नजर रहती हराम है, तो नजर की बहुत हिफाजत करनी चाहिए, बहुत ज्यादा इस्तेमाल करें नजर की हिफाजत, और उसका आसान तरीका कि अपनी निगाह को अपने कदमों की तरफ रखें, कुल للمؤمنین یغضوا من ابصارهم, सबसे आसान तरीका है। जब आप बैतुल्लाह शरीफ के दरवाजे के सामने से गुजरने लगे, अंदाजा तो हो ही जाता है कि कहां से गुजर रहे हैं, तो उसकी मुनासबत से दुआ मांगे कि अल्लाह ये तेरे घर का दरवाजा है और तेरा एक बंदा तेरे दर का फकीर इस दरवाजे पर हाजिर है, इलाही अब्दु का विवाह बिका बिका फकीरों का विवाह बिका बिका तेरा बंदा तेरा फकीर मांगने वाला साहिल तेरे दरवाजे पर हाजिर है, ऐ अल्लाह बहुत दूर से आया हूँ और बहुत देर से आया, समझे बिल्कुल, ऐ अल्लाह बहुत दूर से आया हूँ और बहुत देर से आया, तुझे मनाने के लिए हाजिर हुआ, तो इंशाल्लाह बैतुल्लाह के दरवाजे पर कैफियत से दुआ मांगे। जब आगे हतीम के करीब से गुजरे, हतीम वो जगह है कि जहाँ पहले बैतुल्लाह शरीफ की हदें थी, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया कि कुरैश ने जब बनाया तो उनके पास हलाल माल कम था तो उन्होंने उसकी लंबाई को कम कर दिया, लेकिन हतीम में तो अब भी शामिल है, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उम्मत के ऊपर खास एहसान किया, हर बंदा तो बैतुल्लाह में दाखिल नहीं हो सकता तो इसको खुला रखवा दिया ताकि मेरे बंदे अगर मेरे घर में दाखिल होना चाहें तो हतीम में दाखिल होंगे, बैतुल्लाह में दाखिल होने का सवाल, तो उसके बाहर से सवाल,
उधर पर नाला बना हुआ है उसको मीज़ाब मीज़ाब रहमत रहमत का परनाला उसका नाम है। तो उधर उसी अल्लाह तेरी रहमत का परनाला है, चंद छींटे मुझ पर भी डाल दीजिए रहमत, मेरी भी बिगड़ी बना दीजिए। अल्लाह अकबर कबीरा। रुकन यमानी और हजरे अस्वद के दरमियान हदीस पाक के मुताबिक कबूलियत दुआ की दुआ नबी इस्लाम ने फरमाया कि इस जगह पर 70,000 फरिश्ते होते हैं जो दुआ मांगने वालों की दुआ पर आमीन कह रहे होते हैं। इसलिए वहां पर रब्बना आतिना फी दुनिया हसना व फिल आखिरति हसना व क़िना अज़ाबन्नार ये दुआ मांगा, वहां भी आप कबूल दुआ मांगे ताकि दुआ कबूल हो जाए। जब आपने 7 चक्कर मुकम्मल कर लिए तो अब उसके बाद आप मकाम इब्राहिम की तरफ आए और 2 रकअत नफल वाजिब तवाफ तवाफ के 2 रकअत नफल होते हैं। अब हजरे अस्वद मकाम इब्राहिम के करीब तो बहुत रश होता है, तो उसके लिए क्या किया जाए? उसका तरीका ये है कि मकाम इब्राहिम है ये, तो करीब करीब पढ़ने के बजाय तंग होने और तंग करने के बजाय पीछे चले जाए, और पीछे की तो कोई हद नहीं है, बस उसके सामने आने, जहाँ कम लोग होते हैं थोड़े लोग होते हैं तसल्ली सुकून के साथ वहाँ जाकर आप 2 रकत अदा करें और 2 रकत के बाद दुआ मांगें, वो भी दुआ की कबूलियत की जगह। हम लोग जब जाएंगे तो पहली दुआ सब इकट्ठे मांगेंगे, फिर हजरे तवाफ के दौरान दुआएं अपनी अपनी मांगेंगे, और फिर मकाम इब्राहिम के करीब 2 रकत नफल पढ़ के फिर वहां पर फिर इज्तिमाई दुआ इकट्ठे मिलकर दुआ, फिर उसके बाद हम जमजम पिएंगे, करीब ही है वो पीछे, और जमजम पीकर फिर हम सही के लिए जाएंगे। सही के लिए जाते हुए रास्ते में एक मरतबा फिर हजरे अस्वद का इस्तेलाम करना सुन्नत है। तो 9 इस्तेलाम 9 मरतबा करना होता है, 8 मरतबा तवाफ के साथ और 9वीं मरतबा सही से पहले। अब आप मकाम सफा पे जाए और वहां से आप सफा और मरवा के दरमियान चले, इसको सही कहते हैं। हाजरा साबिरा अल्लाह की नेक बंदी मुस्तफा और मरवा के दरमियान चली थी और अल्लाह को उसका चलना पसंद आ गया था, अल्लाह ताला ने उसके अमल को याद रखने के लिए आसान कर दिया, बाद वालों ने जारी कर दिया, आज हम भी उसके दरमियान चलते हैं। लेकिन ये सही कैसे करनी है? सफा से मरवा एक चक्कर और मरवा से सफा दूसरा चक्कर, फिर सफा से मरवा तीसरा, फिर मरवा से सफा चौथा, फिर सफा से मरवा पांचवा और मरवा से सफा छठा और सफा से मरवा सातवां। यानी हम सही को सफा से शुरू करेंगे और मरवा पर जाएंगे। बाद दोस्त कई मरतबा उनको पता नहीं होता, वो सफा से वापस सफा आने तक एक चक्कर समझ लेते हैं और कई मरतबा वो डबल सही करते हैं, मुश्किल हो जाती है। और कई लोगों को नहीं पता होता तो वो देखे देखे अमल कर रहे होते हैं और देखा देखी तो फिर ऐसे ही होते हैं, जैसे वो बूढ़े मियाँ सफा के करीब बैठे थे और पसीना आ रहा था, थके हुए थे, तो किसी ने उनसे पूछा कि बड़े मियाँ क्या हुआ? कहते हैं पुत्र घ्यो पीते, घ्यो घ्यो कहते हैं घी को, कि मैंने जवानी में घी पिया हुआ है। तो उसने कहा कि अच्छा बाबा जी अल्लाह रहम करे, अब बता। कहने लगा कि मैं सुबह से जो है सही करने आया था और सफा और मरवा के दरमियान लोग चलते रहे, मैं भी चलता रहा,
फिर जोहर की नमाज पढ़ी, फिर लोग चल रहे थे तो मैं भी चलता रहा, फिर असर की नमाज पढ़ी। और लोग हैं कि सही को खत्म ही नहीं कर रहे, वो ये समझे थे कि जैसे बाजमात नमाज शुरू होती है और खत्म होती है, ऐसे बाजमात सही शुरू हुई और बाजमात खत्म हो गई। तो ऐसे भी नहीं करना, चलते ही चला जाए बंदा। हाँ ये है कि जो मर्द या जो औरतें पहली दफा इस सफर पर आए हैं, उनको हरम शरीफ के अंदर दाखिल होते ही गेट का नंबर, कोई कोई जगह, कोई निशानी रख लेनी चाहिए, क्योंकि पहली दफा आए हैं ना, तो आगे पीछे भी हो सकते हैं, ग्रुप से भी आगे पीछे हो सकते हैं। तो ग्रुप से आगे पीछे हो गए तो फिर मसला बनेगा, और ले आने वाले बंदे के लिए तो एक मुसीबत होती है। उसके दो तरीके हैं, एक तो निशानी मुतय्यन कर ले कि भाई जब हमारा उम्रा खत्म होगा हमने यहाँ इकट्ठे होंगे, ताकि हर बंदा उस जगह पर आ जाए, आगे पीछे हो भी जाए, गुम भी हो जाए तो वहां पहुंच जाए। वो गेटों के नंबर भी लगाए हुए हैं मताफ में, उन्होंने रंग भी अलग अलग है, तो इतनी समझ तो होती है कि भाई इस जगह पर हमने आके इकट्ठा हो जाए, इतना कम अज कम जरूर हो। और दूसरा ये कि मुअल्लिम का जो कार्ड होता है ये इंतहाई जरूरी है, ये आप हर वक्त रखें। बिलफर्ज कोई बंदा बेहोश हो जाए, गशी खा के गिर पड़े, तो मुअल्लिम के कार्ड की वजह से फिर उसका अपनी असल जगह पर पहुंचना या लोगों के लिए पहुंचा देना, ये कार्ड जरूर होना चाहिए। अपनी जेब में रखें, कहीं ना कहीं हो, ताकि किसी को पता चल सके कि कहाँ से जो है ना ये ठहरे हुए थे, कहाँ आए हैं, कोई रिकॉर्ड, तो ये जरूर साथ होना चाहिए। और अगर ना निशानी रखी जाए ना कार्ड रखा जाए और फिर बंदा आगे पीछे हो जाए तो बड़ी मुसीबत होती है, बहुत मुश्किल होती है। हमने देखा है कि जब एक दूसरे से अलग हो जाते हैं ना, तो फिर घंटों उनके बस इसी जस्तजू में गुजर जाते हैं, तलाश करो, ढूंढो, देखो, परेशानी में खामखा का वक्त। एक मरतबा जमदम दम, अब तो उन्होंने ऊपर जगह बना दी, पहले नीचे जाते थे जहाँ कुआं है, जहाँ मर्दों का अलग जगह थी, औरतों की अलग जगह थी, मगर करीब करीब करीब। तो वहां आके बीवी इधर चली जाती थी, मर्द इधर चला जाता था, फिर एक दूसरे का इंतजार करते थे। तो कई दफा कोई जल्दी निकल आया, कोई देर से निकला, तो आगे पीछे हो जाते हो जाते। तो एक मतलब एक बड़े मियां को देखा, वो वहां बेचारे खड़े थे परेशान हाल, बीवी गुम हो गई और ढूंढते फिर रहे। अब वो कभी इधर देखें, कभी इधर देखें, थोड़ी देर के बाद एक बुढ़िया पर उनकी नजर पड़ी, तो वो समझे कि हाँ यही मेरी बीवी, वो करीब आए, कहते अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने फिर मिला दिया, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने फिर मिला दिया। और ये सुन के बूढ़ी कहने लगी, हाँ अल्लाह ने मिला दिया। अच्छा अब ये दोनों कह के ना अब चलने लगे सही के लिए। तो जब बुढ़िया ने उस मर्द की तरफ देखा, उस बूढ़े को देख के कहते तेरी दाढ़ी किथे गई, तेरी दाढ़ी किथे गई, असल में तो उसका खाविंद दाढ़ी वाला था और ये बूढ़ा बगैर दाढ़ी वाला। तो बीवी पूछती है तेरी दाढ़ी किथे गई, तो जब बीवी ने पूछा ना, तो अब जरा बूढ़े ने भी गौर से देखा, कहते तुम ही हो नहीं है। तो भाई पहले से ही जरा निशानियां रख ले, ताकि ये ना कहना पड़े तुम ही हो नहीं है। अच्छा जब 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 मरवा पे सही खत्म होगी, तो फिर हम वहां पर फिर इज्तिमाई दुआ इकट्ठे दुआ करेंगे, ताकि सब इकट्ठे भी हो जाए और एक मरतबा मजीद दुआ। उसके बाद फिर हमें मताफ में आना है और दो रकत नफल शुक्राने के पढ़ने। तो मताफ में आके दो रकत नफल शुक्राने के पढ़ के अब आमाल मुकम्मल हो गए, सिवाय एक अमल, और वो होता है सर के बालों को कटवाना।
सर के बालों को कटवाना इस सफर में इबादत है। बाद रवायात में मालूम होता है कि जितने बाल होते हैं उसके बकदर ही गुनाह माफ कर दिए जाते हैं। इसके दो तरीके हैं। एक तरीका ये है कि बालों को बराबर काटा जाता है, इसको पत्थर कहते हैं, काटने को पत्थर कहते हैं। एक ये है कि इस तरह से उनको साफ करवा दिया जाए, इसको हलफ कहते हैं। मगर कुरान मजीद में अल्लाह ने दोनों का तज़किरा किया, उसमें मुहल्लिकीन रुउसकुम व मुकसिरीन, हलक करने वालों का तज़किरा अल्लाह ने पहले किया। लिहाजा हलक करना ज्यादा पसंदीदा इबादत है अल्लाह की। हाँ, अगर चाहे कि उनको कटवाना है और बराबर के कटवाने, कई मरतबा वहीं खड़े हुए बच्चे थोड़ा सा इधर काट देते हैं, थोड़ा सा इधर, वो ठीक कर नहीं है, बराबर के सारे बाल बराबर काटे जाते हैं, तो वो कसर और या फिर अलग ही करवा लिया जाए। जहाँ इतनी कुर्बानियां दे दी अल्लाह के रास्ते में आके, गुनाहों को बख्शाने के लिए बालों को काटने की कुर्बानी तो इतनी मुश्किल नहीं है। पिछली दफा हज पर एक जनरल साहब से मुलाकात करता था, हमारे यहाँ मुल्क से तशरीफ लाए हुए थे हज पर। अब वो बड़े परेशान, क्या कहते हैं जी मुझे बाल कटवाने पड़े। पूछे भाई उससे क्या होगा, कहने लगे जी कि मैं तो बिल्कुल ही मौली नजर आऊंगा। घर की खेती है, यहाँ कटवाओगे तो चंद दिनों के बाद फिर आ जाएंगे, ये कौन सा इतना बड़ा मसला। कहते हैं जी बस मेरा नफ्स नहीं चाह रहा। फिर मैंने उन्हें बात समझाई, मैंने कहा देखो भाई, कई लोग कलमा पढ़ते थे तो नबी अलैहिस्सलाम उनको हुक्म फरमाते थे कि बाल कटवा, और हमारे बुजुर्गों ने भी यही कहा है कि असल में जैसे सर से बालों का बोझ दूर हो जाता है ना, अल्लाह ताला उस बंदे के ऊपर से गुनाहों का बोझ ही दूर कर देता है। तो मैंने कहा देखो भाई, जिंदगी में इंसान की खताएं तो होती है ना, छोटी बड़ी लगे। हाँ, मैंने कहा अगर इतनी सी शर्त अल्लाह ने रख दी कि तुम्हारे इन तमाम गुनाहों को मैं माफ करना चाहता हूँ, इसलिए तुम्हें बुलाया, ये कटवा दो, तुम अपने सर से ये बोझ उतार दो, मैं उतार दूंगा। तो मैंने कहा इतना सस्ता सौदा है, अब आप बताओ डील करने वाली है या नहीं करने वाली। तो खैर समझदार आदमी तो होता है ना, सुनते ही कहने लगे, अगर मेरी खताएं माफ होने का वादा है अल्लाह की तरफ से ये तो बहुत आसान थी। फिर बाद में अलग करवा के आए तो मुझे कहने लगे कि आपने मेरे इस हज को हज बना दिया, वरना पता नहीं मैं बगैर कुछ अमल का जवाब दिए ही वापस चले जाता। मैंने कहा असल में अल्लाह ताला बंदे की आज भी देखना चाहते हैं, नफ्स को दबाता है या नहीं, झुकाता है या नहीं, और अगर यहाँ भी मैं रहे मेरा बाल मेरा ये मेरा वो, फिर वो झुकने की वो कैफियत तो नहीं ना होती जो हमें करनी करनी। इसलिए नफ्स की इस चाहत को भी छोड़ करना, यहाँ अल्लाह के हुजूर एक दफा झुक जाए ताकि हमारे सारे गुनाहों को अल्लाह ताला माफ कर दे। कितना बड़ा वादा है फरमाया कि हज मकबूल हो गया, राजा का यौमिन वलदत उम्मुहू, इस तरह गुनाहों से पाक वापस लौटेगा जैसे उस दिन पाक था जब इसकी माँ ने इसको जन्म दिया। सुभान अल्लाह, इतना बड़ा अजर मिल जाना मामूली बात तो नहीं है ना। तो तफसीलात इंशाअल्लाह आइंदा मजालिस के अंदर बता दी जाएंगी, मुख्तसर अंदाज से जो बातें थी वो सारी कह दीजिए। पहले रखें तो ज्यादा फायदा है उसका इंशाअल्लाह, अल्लाह ताला इस पर अजर दे। हलक के लक उम्र में तो वो ही आएगा। हाँ हाँ, गुंजाइश है, यकीन गुंजाइश है। वो नौजवान पूछ रहे हैं कि अगर मैं उम्र पे कसर करवा लूं और हज के मौके पे हलक करवा लूं, यकीन इसकी भी ज्यादा तो न करे। हाँ, रुक जाए रुक जाए, अगर रश ज्यादा है और कई दफा तवाफ बिल्कुल जाम हो जाता है हज के मौके में ना, तो अगर लोगों को तंगी हो रही है या अपने को तंगी हो रही है फिर तो उसकी इजाजत हो जाएगी। नहीं नहीं नहीं
जो इज्तबा है वो पूरे तवाफ में रहेगा, रमल तीन चक्कर में रहेगा। जी बाहर दुकानें बनी हुई हैं, जब उमरा मुकम्मल हो गया तो आप किसी दुकान पे जाएं, वो आपसे पांच रियाल या इससे करीब करीब लेंगे। और नहीं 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 अपने अपने बस हमारे लिए तो वहाँ इकट्ठे होना वो एक इज्तिमाई अमल है, और जब दुआ उम्रे की मांग ली वो इज्तिमाई अमल है। फिर हमने देखा है बाद लोगों की कैफियत बनी होती है, वो कहते हैं जी हम एक घंटा और रहना चाहते हैं, रहें। कई दफा मियां बीवी सोचते हैं कि हमने मर्दों की वजह से इकट्ठी नहीं दुआ मांगी, हम जरा इकट्ठी दुआ मांग लें, वो अलग मांगना चाहते हैं, वो रुक जाए बेशक। ये सवाल तुम्हारे है मस्तूरात की तरफ से कि अगर हमने इस्लाम करना है तो पाँव का रुख किधर होना चाहिए। तो शुरू में तो भाई जब हम जाएंगे तो हमने इस्तकबाल भी करना है तो पाँव का रुख किबले की तरफ होगा, और इस्लाम करना है तो भी किबले ही की तरफ होगा शुरू में। लेकिन जब हम तवाफ करना शुरू कर देंगे तो फिर आकर जब रुकेंगे तो अब पाँव का रुख जो है किबले की तरफ होना जरूरी नहीं है, अब तो पाँव का रुख बेशक उसी तरफ रहे और हाथ से सलाम कर ले तो आगे चलता रहे। और इसलिए उन्होंने निशान भी वहां से इस दफा हटा दिया है, क्योंकि निशान की वजह से वहां आके लोग रुक जाते थे, स्टॉप कर लेते थे और पूरे मजमे को बहुत ज्यादा तकलीफ होती थी।